महाराष्ट्रामधील ड्रायव्हर भाऊ रात्रंदिवस गाडी चालवत असतो पण त्याची सुरक्षा व त्याची जबाबदारी कोणाची महाराष्ट्रातील ड्रायव्हर भावांवरती होणारा अन्याय कधी थांबणार आहे का असे एक ना एक अनेक प्रश्न या ठिकाणी उपस्थित राहतात पाहुयात यावरच आमचा खास सवाल एक प्रकारची ड्रायव्हर भाऊ देशाची सेवा करून गरजू वस्तू मेडिकल दूध फळभाज्या या राज्यातून त्या राज्यात ट्रान्सपोर्ट करत असतो आपल्या गाडीमध्ये लोड करून सुरक्षित ठिकाणी पोहोच करतो पण ड्रायव्हर भावाची व्यवस्था कुठेही रोडवरती दिसत नाही त्याला रातगन दिवसाचा प्रवास करून गाडीमध्ये झोपावं लागतं कारण महाराष्ट्र राज्य शासन आणि केंद्र शासन यांनी लवकरात लवकर ड्रायव्हर भावांवरती होणारे अन्याय ॲक्सिडेंट झाल्यावरती ड्रायव्हर भावाला बेदमपणे मागणे कायदा हातात घेणे हा कुठला न्याय आहे का आणि रोडवरती कुठं ड्रायव्हर भावांना थांबण्यासाठी राज्य शासन व केंद्र सरकार यांनी ड्रायव्हर भावांना व्यवस्था करावी व ड्रायव्हर भावांवरती अन्याय व ॲक्सिडेंट केस इन्शुरन्स ही सवलत ड्रायव्हर भावांना लागू करावी अशी मागणी महाराष्ट्रातील ड्रायव्हर भाऊ करत आहेत अशी माहिती ओनली ड्रायव्हर भाऊ मदत चोवीस तास सेवा संघ संस्थापक अध्यक्ष महाराष्ट्र राज्य हनुमंत माने यांनी स्टार महाराष्ट्र न्यूजला दिली आहे नमस्कार मैं हनुमंत माने ओनली ड्राइवर भाऊ मदद संघ सामाजिक संस्था का संस्थापक अध्यक्ष मैं भाई लोग को मेरे ड्राइवर भाई को ये बताना चाहता हूँ कि जो अपने अमित अच्छा शाह साहब ने जो अपने लिए कायदा कानून निकाला है ड्राइवर भाई के लिए कोई एक्सीडेंट हो जाएगा वो भाग जाएगा या हॉस्पिटल लेके नहीं जाएगा तो उसको दस साल की सजा है कोई हमारे ड्राइवर भाई को सबको विनती है कि आप तुम सब जब जागा हो जाओ ये सरासरी अपने ड्राइवर भाई पे अन्याय है क्योंकि कोई आदमी जानबूझ के अपना ड्राइवर किसी को जाके गाड़ी ठोकता नहीं एक तो नींद में चला जाता है नहीं तो आगे वाला आ जाता है नहीं तो अचानक कोई तो आदमी अंदर घुसता है मरने के लिए तभी भी हमारा ड्राइवर ऐसा क्यों करेगा तो सबसे मेरी विनती है कि सभी ड्राइवर भाई महाराष्ट्र ऑल इंडिया के एक साथ जुड़ो भाऊ और जल्दी से जल्दी अपना इजार वापस लेने के लिए उनको बोलेंगे अभी महाराष्ट्र के ऑल इंडिया में भी किधर बॉर्डर पे जाए तो हज़ार दो दो हज़ार रुपये इंट्री मांगती है ऐसा क्यों उनको पेमेंट नहीं है सरकारी कर्मचारी को ट्रैफिक वाले पुलिस वाले सभी सभी कहीं भी जाओ पुलिस बिना करम तकलीफ देते हैं बाहर की गाड़ी महाराष्ट्र में आई महाराष्ट्र की गाड़ी बाहर गई तो पैसा मांगते ऐसा क्यों करते तकलीफ देते कागज पत्र लाइसेंस मोबाइल छीन लेते ऐसा क्यों आँख पे जाते ड्राइवर को मारने की क्यों ऐसा क्यों होता है मेरे से गुजारिश है नितिन गडकरी साहब से कि ये पूरा रोका जाए ये कायदा कानून भी पीछे लिया जाए और हमारे ड्राइवर लोग को कितना तकलीफ़ है एक बार पूछो तुम सभी ड्राइवर को हाँ ऐसा क्यों तो मेरी ड्राइवर भाई को विनंती है कि ज्यादा से ज्यादा एक साथ जुड़ो। अपना ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और मीडिया भाई को भी जो मेरी गुजारिश है कि ज्यादा से ज्यादा हमारे सपोर्ट दी जाए संग तुम्हें एकत्र जर आमचर नहीं कायदा जर वापस वापस नहीं घला तो आम नक्की सगया थाम करू जय महाराष्ट्र गण्यूज चालना